हेलो भैया, ये सब डमी मोबाइल है क्या? अरे भैया मोबाइल है, ओरिजिनल है। क्या बात कर रहे हैं? सही में? कितने का है ये? कौन सा ये खाली 3500 रुपए का। रिपेयरिंग करने वाला तो नहीं है? नहीं भैया। क्या बात है, आपके पास आईफोन भी है? आईफोन में भी है, 13 प्रो मैक्स है, 16 प्रो मैक्स है। इसको जरा निकाल के दिखाइए मुझे। एकदम वेल कंडीशन है भैया। क्या बात कर रहे हैं? विथ वारंटी 6 मंथ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। खुला वाला तो नहीं है? नहीं भैया, पूरी गारंटी के साथ। मुझे तो बेकार लग रहा है। अरे पागल हो गए क्या भैया, लेके देखिए एक बार। सही में? जी जी। क्या बात कर रहे हैं? हाँ जी। ये मोबाइल लेने के लिए मुझे कहाँ आना पड़ेगा? ये आपको आना पड़ेगा दुबई स्टेट में, नाला सपारा ईस्ट। अच्छा, जी। अपना पूरा एड्रेस बता दीजिए। मुंबा देवी मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर, दुबई स्टेट, नाला सपारा ईस्ट, नियर बाय रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन जी जी। क्या बात है, आपने तो बहुत अच्छी स्मार्ट वॉच भी रखते हैं आप। जी जी, स्मार्ट वॉच फ्री है आईफोन पे। अच्छा, आईफोन के साथ स्मार्ट वॉच फ्री भी है? जी जी। अच्छा, आईफोन के साथ आप गारंटी भी देने वाला है क्या? 6 मंथ का गारंटी रहेगा भैया। क्या बात कर रहे हैं। ओके, तो इसके एक बार आप फिर से एड्रेस बता दीजिए। नाला सपारा ईस्ट, दुबई स्टेट, नियर बाय रेलवे स्टेशन।